So guys, in today's lecture, we will start different physical properties of nitrogen family. We'll start our discussion with oxidation states. तो discuss करते हैं oxidation states of nitrogen family. बहुत ही important है oxidation states. Competitive exam में questions आते हैं इसे और board exam में भी questions आते हैं oxidation states से. अगर हम oxidation states की बात करेंगे तो हमने कहा था जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो नाइट्रोजन फैमिली की है दैट इज़ NS2 एंड NP3. दिस इज़ द वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन. इधर दीज एलिमेंट्स कैन लूज दीज थ्री इलेक्ट्रॉन्स आर दे कैन लूज आर द फाइव इलेक्ट्रॉन्स. इफ दे लूज थ्री इलेक्ट्रॉन्स दे विल शो कंपाउंड्स इन +3 ऑक्सीडेशन स्टेट. If they lose all the 5 electrons, they will show compounds in +5 oxidation state. So we have compounds nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony and bismuth. They show different oxidation states. Most common oxidation states are +3 and +5. This compound also shows +3, +5 oxidations. This element also shows +3, +5 oxidation state, +3, +5 oxidation state, +3, +5 oxidation state. These elements, they also form compounds in -3 oxidation state. They also form compounds in -3 oxidation state. So the common oxidation states of nitrogen family are elements of group 15 are +3, +5 and -3. Means their oxidation states range from -3 to +3 to +5. These are the common oxidation states. अब अगर यहाँ पे बात करेंगे तो +3 ऑक्सीडेशन स्टेट क्यों आती है, बिकॉज दे कैन लूज दीज NP3 इलेक्ट्रॉन्स. +3 ऑक्सीडेशन स्टेट इज ड्यू टू द लॉस ऑफ NP3 इलेक्ट्रॉन्स. वैलेंस शेल में जो NP3 इलेक्ट्रॉन्स है अगर वो लॉस होते हैं देन द एलिमेंट शोज इन अ कंपाउंड इट शोज +3 ऑक्सीडेशन स्टेट. एंड +5 ऑक्सीडेशन स्टेट इज शोन बाय द कंपाउंड इन when they lose all the NP and NS electrons, means loss of NS and NP electrons, NS2 and NP3 electrons. If all these electrons are lost, then they show +5 oxidation state. So -3 oxidation state jo hoti hai, it is shown mostly in hydrides of these elements. Hydrides, for example, we have ammonia hydride of nitrogen, we have phosphine hydride of phosphorus, we have arsenic arsine hydride of phosphorus, stibine antimony hydride, and we have bismuthine, that means hydride of bismuth. In these cases, what is shown? -3 oxidation state. So we know that, for example, if we have NH3 over here, we know hydrogen is less electronegative than nitrogen, means this is having +1 and this -1, this is having +1, this -1, this +1, this -1. Overall, the oxidation state on nitrogen is -3. Or you can determine it like this. This is NH3. Now see, X is the oxidation state of nitrogen. We have 3 hydrogen atoms. Hydrogen is less electronegative, therefore it is +1. Hydrogen has +1, 3 into +1. That means, which is equal to X +3 is equal to 0. That means X is equal to -3. Therefore, what we have learned over here, oxidation states of the group 15th element is they can show oxidation, variable oxidation status. They are not showing only one oxidation state. They form compounds in -3 oxidation state, such as hydrides. They form compounds in +3 oxidation state because of the loss of NP electrons. And they form compounds in +5 oxidation state because of loss of both NS and NP electrons. If both NS and NP electrons are lost, then they form compounds in +5 oxidation state. If only 3 electrons are lost, these NP electrons, they form compounds in +3 and -3 in compounds of hydrides. So we have learned over here, there are different oxidation states possible for nitrogen family. So yahan pe aap importance is oxidation state ki kahan aati hai. Isme nitrogen jo compound hai, nitrogen forms all possible compounds in all possible oxidation states. For example, agar hum baat karenge N2 ki, ammonia ki, hum baat karenge NH2 ki, isko hum hydrazine kehte hain, hum baat karenge NH2OH ki, isko hum hydroxyl amine kehte hain,
इनमें हम नाइट्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल सकते हैं। नासी मैंने आपको कहा है अगर कोई एलिमेंट इन एलिमेंटल फॉर्म प्रेजेंट है देन इट्स ऑक्सीडेशन स्टेट इज जीरो। एलिमेंटल फॉर्म ऑफ नाइट्रोजन इज N2, देयरफॉर इट्स ऑक्सीडेशन स्टेट इज जीरो। इन दिस केस ऑक्सीडेशन स्टेट इज -3 बिकॉज X+3 इज इक्वल टू जीरो। वी कैन डिटरमाइन इट लाइक दिस लेट द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ नाइट्रोजन बी X, ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ हाइड्रोजन इज +1। Since we have 3 hydrogen atoms is equal to 0, that means X is equal to -3. Similarly, we can determine oxidation state in case of NH2. We have 2 nitrogen atoms, therefore 2X plus hydrogen ka 1 hai, aur yahan pe 4 hydrogens hai, that's 4 into 1 is equal to 0, 2X is equal to -4, X is equal to -4/2, X is equal to -2. To yahan pe nitrogen ki oxidation state -2 aayi. यहाँ पे भी आप ऐसे ऑक्सीडेशन स्टेट कहीं से भी किसी भी कंपाउंड में निकाल सकते हो। और इम्पॉर्टेंस क्या है इस ऑक्सीडेशन स्टेट की, इसमें इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन से बनते हैं, इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स ऑफ दिस ऑक्सीडेशन स्टेट, इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स क्या क्या हैं, लेट अस सी। नाउ फर्स्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज नाउ वी जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ पी ब्लॉक नाइट्रोजन फैमिली इज +3 and +5। +3 इज बिकॉज ऑफ लॉस ऑफ NP electrons and +5 is because of loss of NS and NP electrons, NS2, NP3, these are NP3. Now what happens, all the elements show +3 and +5 oxidation state in their compounds. In their compounds they will show they will form compounds in +3 and +5 oxidation state. But what are the important points? If we move down the group means from nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth. If we move from nitrogen to bismuth, what happens? This is the higher oxidation state, this is lower oxidation state. This is higher oxidation state, this is lower oxidation state. On moving from nitrogen to bismuth, tendency to show higher oxidation state decreases. Higher oxidation state decreases. Tendency to show higher oxidation state decreases. मतलब क्या है, अगर हम नाइट्रोजन और फॉस्फोरस बिस्मिथ में कंपेयर करेंगे या फॉस्फोरस और बिस्मिथ में कंपेयर करेंगे देन बिस्मिथ कैन फॉर्म कंपाउंड्स स्टेबल कंपाउंड्स इन +3 ऑक्सीडेशन स्टेट। बिस्मिथ कैन फॉर्म स्टेबल कंपाउंड्स इन +3 ऑक्सीडेशन स्टेट एंड इन +5 ऑक्सीडेशन स्टेट कंपाउंड्स विल बी अनस्टेबल। बिकॉज जब हम ऊपर से नीचे जाते हैं तो क्या होता है, टेंडेंसी टू शो कंपाउंड्स, टेंडेंसी टू फॉर्म कंपाउंड्स, स्टेबल कंपाउंड्स इन हायर ऑक्सीडेशन स्टेट इट डिक्रीजेस। अब ये क्यों होता है, वी विल सी इट। मीन्स हमारे पास नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, आर्सेनिक है, एंटीमोनी है, बिस्मिथ है। तो बिस्मिथ क्या करेगा, ये कंपाउंड बनाएगा +3 ऑक्सीडेशन स्टेट में जो ज़्यादा स्टेबल होंगे। लेकिन फास्फोरस की बात करेंगे, इसके कंपाउंड्स +3 में भी स्टेबल होंगे, +5 में भी स्टेबल होंगे। इसके कंपाउंड्स +5, +3 और +5 में स्टेबल होंगे। ये जब भी हम नीचे जाते हैं फ्रॉम टॉप टू बॉटम ऑफ द ग्रुप तो क्या होता है, जो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट्स में कंपाउंड्स होते हैं, फॉर एग्जांपल +5, इनकी स्टेबिलिटी कम होती है, दे बिकम लेस स्टेबल। नाउ अब ऐसा क्यों होता है, वी नो दैट +5 ऑक्सीडेशन स्टेट कहाँ से आती है, जब बोथ NP इलेक्ट्रॉन्स और NS इलेक्ट्रॉन्स लॉस होते हैं। तो डाउन द ग्रुप जब जाते हैं तो NS इलेक्ट्रॉन्स क्यों लॉस नहीं होते हैं, हमें पता है जब हम फ्रॉम टॉप टू बॉटम जाते हैं, लेट मी चेक इट फर्स्ट। ओके, जब हम टॉप टू बॉटम जाते हैं तो क्या होता है, एटॉमिक नंबर इंक्रीज होता है। एटॉमिक नंबर इंक्रीज होने से न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता है। अगर यहाँ न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होगा तो न्यूक्लियर चार्ज जो है, ये जो न्यूक्लियर चार्ज यहाँ पे इंक्रीज हुआ इन केस ऑफ बिस्मिथ, दिस इज न्यूक्लियर चार्ज, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स इन द न्यूक्लियस इट इंक्रीजेस। ये जो NS इलेक्ट्रॉन्स हैं इनको ये ज़्यादा टाइटली बॉन्ड करता है। वाई, बिकॉज जो S इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनका स्क्रीनिंग पावर ज़्यादा होता है, उनका पेनिट्रेटिंग पावर ज़्यादा होता है, इसलिए ये ज़्यादा बॉन्ड रहते हैं टू द न्यूक्लियस। वाई, बिकॉज न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होती है। सोचने की बात है, जब भी न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होगी तो ये जो NS इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ये NS इलेक्ट्रॉन्स मोर टाइटली बॉन्ड होते हैं टू द न्यूक्लियस, मीन्स दीज इलेक्ट्रॉन्स आर नॉट ईजिली लॉस्ट। इन अदर वर्ड्स वी कैन से these electrons they show reluctance to bonding, they do not take part in bonding.
This reluctance of ns electrons on moving from top to bottom, mostly in case of larger element, mostly in case of element which is at the bottom of the particular group, reluctance of this ns electrons, it is known as, these are two electrons, it is known as, they become inert, they show inertness towards bonding. Reluctance means inertness. They show inertness to the bonding, they do not take part in the bonding. It's a pair of electrons which shows inertness, therefore it's called inert pair effect. It's called inert pair effect. Now what is inert pair effect? Inert pair effect is the reluctance of ns electrons, reluctance of or the inertness of the ns electrons to take part in bond formation when we move from top to bottom of the periodic table, or when we move from top to bottom of the p block elements. For example, in case of nitrogen family, bismuth shows reluctance. Bismuth's ns electrons, they show reluctance, they show inertness to the bonding, and inert pair effect is more observed in bismuth compared to antimony, compared to arsenic. So question yahan se banta hai, agar hum in elements ko, agar main kahunga aapko yahan pe question, the order of inert pair effect, inert pair effect is, to order of inert pair effect kya banta hai, bismuth में ज़्यादा इनर्ट पीयर इफेक्ट होता है देन एंटीमोनी में, और उसके बाद कम होता है, उसके बाद एंटीमोनी, उसके बाद आर्सेनिक, उसके बाद फास्फोरस, लाइक दैट. तो इसमें सबसे ज़्यादा इनर्ट पीयर इफेक्ट होता है. दैट्स वाई बिस्मत में सिर्फ एन पी इलेक्ट्रॉन्स टेक पार्ट इन बॉन्ड फॉर्मेशन करते हैं. दैट्स वाई इसके कंपाउंड जो होते हैं वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में मोर स्टेबल होते हैं. तो अगर यहाँ पे क्वेश्चन आपको एग्जाम में दिया जाएगा लाइक दिस, out of the following which one is more stable, BiCl3 and BiCl5, to zyada stable kon hai in dono mein, is BiCl3 more stable or BiCl5 more stable, and what is the reason of the answer, or what is the reason of their stability. To BiCl3 yahan pe more stable hoga compared to BiCl5, to reason kya hai, BiCl3 और BiCl5 में BiCl3 मोर स्टेबल है. द रीज़न इज इनर्ट पीयर इफेक्ट, इनर्ट पीयर इफेक्ट. तो इनर्ट पीयर इफेक्ट क्या होता है, यहाँ की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है, दैट इज लॉस ऑफ NS2 NP3 इलेक्ट्रॉन्स. यहाँ की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है +3, दैट इज लॉस ऑफ NP, दैट इज बिकॉज ऑफ लॉस ऑफ NP3 इलेक्ट्रॉन्स. तो यहाँ पे जो NS2 इलेक्ट्रॉन्स है वो लॉस नहीं होते हैं, वो टेक पार्ट नहीं करते हैं बॉन्ड फॉर्मेशन में, वो इनर्ट रहते हैं. दे शो रिलक्टेंस टू द बॉन्डिंग, दैट रिलक्टेंस ऑफ द ns इलेक्ट्रॉन्स, दैट इज द लास्ट इलेक्ट्रॉन्स ऑफ s सबशेल टूवर्ड्स बॉन्ड फॉर्मेशन इन केस ऑफ लार्ज एलिमेंट्स बिकॉज ऑफ इंक्रीज इन न्यूक्लियर चार्ज, दैट्स कॉल्ड इनर्ट पीयर इफेक्ट. तो इन दो कंपाउंड्स में BiCl3 मोर स्टेबल है कंपेयर टू BiCl5. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वाई BiCl3 इज मोर stable compared to BiCl5. The reason is inert pair effect. Inert pair effect इसमें क्यों ज़्यादा होता है, क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होती है, न्यूक्लियर चार्ज से जो ये ns इलेक्ट्रॉन्स हैं ये मोर बॉन्डेड रहते हैं टुवर्ड्स न्यूक्लियस, न्यूक्लियस इनको ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, बिकॉज ग्रेटर द न्यूक्लियर चार्ज मोर विल बी अट्रैक्शन. ns इलेक्ट्रॉन्स को क्यों करता है, np को क्यों नहीं करता है, बिकॉज s ऑर्बिटल ज़्यादा पेनिट्रेटिंग पावर होता है, इसका ज़्यादा पेनिट्रेटिंग पावर होता है, ये ज़्यादा पेनिट्रेट करता है टू द न्यूक्लियस. दैट्स वाई दीज इलेक्ट्रॉन्स दे बिकम इनर्ट, दे डू नॉट शो, दे डू नॉट टेक पार्ट इन बॉन्ड फॉर्मेशन. दैट्स वाई कंपाउंड्स इन +3 ऑक्सीडेशन स्टेट बिकम मोर स्टेबल एज कम्पेयर टू कंपाउंड्स इन +5 ऑक्सीडेशन स्टेट. तो यहाँ पे अगर इसी पे हम क्वेश्चन बनाएंगे, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास कंपाउंड है BiCl3 BiCl5, आपको बताना है स्टेबल कौन ज़्यादा है, बिस्मथ एंटीमोनी SbCl3 SbCl5. इसी तरह हमारे पास PCl3 और PCl5 है. तो अगर हम डाउन द ग्रुप जाते हैं, डाउन द ग्रुप +3 ऑक्सीडेशन स्टेट के कंपाउंड्स जो हैं वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं, दिस इज़ मोर स्टेबल. बट फ्रॉम द ऑन मूविंग फ्रॉम टॉप टू बॉटम, टॉप पे जो +5 ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो मोर स्टेबल होती है. This is the reason, inert pair effect is the reason of this. So हमने यहाँ पे oxidation state discuss किया, हमने देखा nitrogen exist करता है in zero oxidation state, in negative oxidation state, in positive. Generally nitrogen family के जो elements है, they show -3
plus 3 plus 5 oxidation state compounds, they form compounds in plus 3 plus 5 and plus 7 oxidation state. ये वजह है अगर हमारे पास SbF5 है, SbF5 अगर है, ये एक्सेप्ट करता है फ्लोरीन को, इट एक्सेप्ट फ्लोरीन, ये एक्सेप्ट करेगा फ्लोरीन को, इट विल रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ SbF6, इट विल रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ SbF6. तो यहाँ पे फ्लोरीन एक्सेप्ट हुआ, फ्लोरीन ने इलेक्ट्रॉन पेयर दिए, इट्स कॉल्ड लेविस बेस, इसने एक्सेप्ट किया इलेक्ट्रॉन्स, इट्स कॉल्ड लेविस एसिड, ये एक्ट करेगा एज लेविस एसिड बिकॉज इट्स हाईली रिएक्टिव, इट इज नॉट स्टेबल, इट विल फॉर्म ऑक्टेटल स्टेबल कंपाउंड. इसको हम आगे भी देखेंगे ऐसा क्यों होता है, फिलहाल के लिए हम जनरल प्रॉपर्टीज को कंटिन्यू करेंगे. तो यहाँ पे आपने समझा क्या ऑक्सीडेशन स्टेट्स को कैसे डील करेंगे, नाइट्रोजन फैमिली के एलिमेंट्स की जो ऑक्सीडेशन स्टेट्स हैं उनको हम कैसे डील करेंगे. और उसके बाद जनरल प्रॉपर्टीज़ में बहुत इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ और भी है. नंबर सेकंड इज साइज, एटॉमिक और आयोनिक साइज. इसको मैं जल्दी जल्दी करूँगा बिकॉज ये मैंने पीरियडिसिटी में बहुत डेप्थ से पढ़ा है. एटॉमिक और आयोनिक साइज, तो हमें पता है एटॉमिक और आयोनिक साइज किस पे डिपेंड करता है, इट डिपेंड्स अपॉन एन, दैट इज प्रिंसिपल क्वांटम नंबर. तो हमें पता है जब हम डाउन द ग्रुप जाते हैं तो नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज होती है, नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीजेस बाय 1 एट ईच स्टेप, हर एक स्टेप में नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज होती है, मतलब प्रिंसिपल क्वांटम नंबर इंक्रीज होता है. अगर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर इंक्रीज होता है, नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज होता है, तो एटॉमिक वॉल्यूम इंक्रीज होता है. एटॉमिक वॉल्यूम मींस एटॉमिक रेडियस इंक्रीज होता है, मींस greater the value of n, greater will be the atomic radius. Atomic radius और ionic radius जो भी हो वो n पे depend करता है, अगर n ज़्यादा है atomic radius ज़्यादा है. तो अब हमें पता है हमारे पास nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony और bismuth है. तो nitrogen में 2s2 2p3 configuration है, phosphorus में 3s2 3p3, arsenic में 4s2 4p3, एंटीमोनी में 5s2 5p3 और बिस्मथ में 6s2 6p3. तो ऑन मूविंग फ्रॉम नाइट्रोजन टू द बिस्मथ व्हाट हैपन्स, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर इंक्रीज. यहाँ पे हमें 2 शेल्स हैं, यहाँ पे 3, यहाँ पे 4, यहाँ पे 5, यहाँ पे 6. जितना भी नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज होता है एटॉमिक साइज इंक्रीज होता है बिकॉज प्रिंसिपल क्वांटम नंबर इंक्रीज. नाउ दिस इज अबाउट एटॉमिक एंड आयोनिक साइज. तो हम क्या कहेंगे, एटॉमिक एंड आयोनिक साइज इंक्रीज फ्रॉम टॉप टू बॉटम. नाइट्रोजन इज स्मॉलर इन साइज कम्पेयर टू अदर एलिमेंट्स. तो साइज का ऑर्डर बनेगा नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमोनी एंड बिस्मथ. बिस्मथ विल बी लार्ज इन साइज देन एंटीमोनी देन आर्सेनिक देन नाइट्रोजन देन फॉस्फोरस बिकॉज इट डिपेंड्स अपॉन वैल्यू ऑफ एन. दिस इज साइज ऑर्डर, एटॉमिक और आयोनिक साइज ऑर्डर. उसके बाद बात करते हैं तीसरी प्रॉपर्टी की, दैट्स आयनाइजेशन एनर्जी. तो आयनाइजेशन एनर्जी एक्चुअली किस पे डिपेंड करती है, आयनाइजेशन एनर्जी इट डिपेंड्स अपॉन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर. अगर आपका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बड़ा है, मीन्स आपका शेल नंबर बड़ा है, आपकी ज़्यादा शेल्स है, तो एटॉमिक साइज बड़ा होगा. अगर एटॉमिक साइज बड़ा है तो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से दूर होगा. अगर इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से दूर होगा तो वीकली बाउंड टू द न्यूक्लियस होगा. अगर इलेक्ट्रॉन वीकली बाउंड टू द न्यूक्लियस होगा तो कम एनर्जी लगेगी उस इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करने में. कितनी एनर्जी हमें ज़रूरत पड़ेगी एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने में फ्रॉम इट्स आइसोलेटेड गैसेस एटम टू फॉर्म न्यूट्रल गैस आयन, दैट्स कॉल्ड आयनाइजेशन एनर्जी. देयरफॉर हम क्या कहेंगे, जितना वैल्यू ऑफ एन बड़ा होगा उतनी हमारी आयनाइजेशन एनर्जी कम लगेगी. आयनाइजेशन एनर्जी डिपेंड्स अपॉन और इट इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एटॉमिक साइज. अगर आपका एटॉमिक साइज बड़ा है तो आयनाइजेशन एनर्जी कम है. यहाँ बिस्मथ का एटॉमिक साइज बड़ा है तो बिस्मथ की आयनाइजेशन एनर्जी कम है बिकॉज बिस्मथ में हमारे पास 6s2 6p3 है. 6s2 6p3 मीन्स वी हैव 6 शेल्स, दीज आर द 6 शेल्स. यहाँ पे हमारे पास 6 शेल्स है और इस शेल का इलेक्ट्रॉन, इस शेल के इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे तो ये न्यूक्लियस से काफ़ी दूर है. अंदर इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन इंटर इलेक्ट्रॉन रिपल्शन होता है इसलिए इट इज़ वीकली बॉन्ड टू द न्यूक्लियस. अगर वीकली बॉन्ड है तो कम एनर्जी लगेगी इसको एक्साइट होने में. दैट मीन्स इसकी आयनाइजेशन एनर्जी, आयनाइज करने में इसको कम एनर्जी लगेगी. दैट मीन्स इसकी आयनाइजेशन एनर्जी जो होगी वो कम होगी. दैट मीन्स अगर आपके एटम का साइज बड़ा है तो आयनाइजेशन एनर्जी कम होगी. तो आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर क्या बनेगा, नाइट्रोजन की ज़्यादा होगी देन फॉस्फोरस,
देन आर्सेनिक, देन एंटीमोनी, देन बिस्मथ। बिस्मथ की सबसे कम आयनाइजेशन एनर्जी होगी कंपेयर टू दीज, दिस इज आयनाइजेशन एनर्जी ऑर्डर। लेकिन अगर हम यहीं पे बात करेंगे फ्रॉम लेफ्ट टू राइट नाइट्रोजन ऑक्सीजन और फ्लोरीन की बात करेंगे तो क्या होगा? अगर बात करेंगे नाइट्रोजन ऑक्सीजन और फ्लोरीन की, तो नाइट्रोजन की कॉन्फ़िगरेशन है 2s2 2p3, ऑक्सीजन की 2s2 2p4, फ्लोरीन की 2s2 2p5। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात करेंगे इन दो एलिमेंट्स की, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, आयनाइजेशन एनर्जी की बात करेंगे इन दो एलिमेंट्स की, यहाँ पे हाफ फिलेट कॉन्फ़िगरेशन है और यहाँ पे क्या है, पी ऑर्बिटल में चार इलेक्ट्रॉन्स हैं, दिस इज 2p4, दिस इज 2p3। तो यहाँ पे हंडस रूल होता है, हाफ फिलेट ऑर्बिटल्स आर मोर स्टेबल। इसलिए अगर हम आई फर्स्ट की बात करेंगे, आयनाइजेशन एनर्जी फर्स्ट की, यहाँ से हम इजीली इलेक्ट्रॉन को निकाल सकते हैं, वी कैन लूज इलेक्ट्रॉन ओवर हियर, तो हमारे पास क्या आएगा, हाफ फिलेट कॉन्फ़िगरेशन, मीन्स फ्रॉम लेस स्टेबल इट विल बिकम मोर स्टेबल। तो यहाँ पे आयनाइजेशन एनर्जी फर्स्ट जो होगी दैट विल बी लेस, बट इन दिस केस आयनाइजेशन एनर्जी फर्स्ट जो होगी दैट विल बी मोर, बिकॉज स्टेबिलिटी से आपको अनस्टेबल बनाना है। अगर आपने इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकाला, दैट आयनाइजेशन एनर्जी विल बी मोर, मीन्स आयनाइजेशन एनर्जी फर्स्ट आईई फर्स्ट ऑफ नाइट्रोजन इज ग्रेटर देन दैट ऑफ आईई फर्स्ट ऑफ ऑक्सीजन। अगर यहाँ आयनाइजेशन एनर्जी सेकंड की बात करेंगे, मीन्स यहाँ से इलेक्ट्रॉन को रिलीज करेंगे, तो यहाँ पे आप हाफ फिलेट कॉन्फ़िगरेशन है, इलेक्ट्रॉन को बहुत डिफिकल्ट है यहाँ से निकालना, मीन्स यहाँ पे ज़्यादा एनर्जी लगेगी, दैट मीन्स आईई सेकंड, दिस इज आईई सेकंड ऑफ ऑक्सीजन इट विल बी ग्रेटर देन आईई सेकंड ऑफ नाइट्रोजन, बिकॉज नाइट्रोजन से अब इजिली इलेक्ट्रॉन लॉस हो सकता है। ये रही हमारी आयनाइजेशन एनर्जी की बात। ना अब बात करते हैं नंबर थर्ड इज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, नंबर फोर्थ इज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किस चीज़ पे डिपेंड करती है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिपेंड्स अपॉन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। ना हमें पता है अगर हम टॉप टू बॉटम जाते हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज़ करती है, मीन्स इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज़ करती है अगर हमारा साइज इंक्रीज़ होता है, मीन्स इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीजेस इफ़ एन इंक्रीजेस। अगर एन इंक्रीज़ होता है, एन मीन्स साइज इंक्रीजेस, अगर साइज इंक्रीज़ होता है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज़ होती है। हेंस द ऑर्डर इज नाइट्रोजन मोर देन फॉस्फोरस देन आर्सेनिक देन एंटीमोनी देन बिस्मथ, दिस इज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑर्डर। तो यहाँ पे इन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑलमोस्ट कंपेरेबल होती है, 1.9 ऑलमोस्ट कंपेरेबल, और इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 3 होती है, इट्स 2.5 इट्स 2.1, दिस इज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑर्डर। उसके बाद अगर हम बात करेंगे डेंसिटी ऑफ दीज पी ब्लॉक एलिमेंट्स की, तो डेंसिटी को क्या होता है, लेट अस सी डेंसिटी। नंबर फिफ्थ प्रॉपर्टी इज डेंसिटी। ना हमें पता है अगर हम फ्रॉम नाइट्रोजन टू बिस्मथ जाते हैं तो क्या होता है, एटॉमिक नंबर इंक्रीज होता है। एटॉमिक नंबर इंक्रीज मतलब मास इंक्रीज होता है, मोलर मास इंक्रीज होता है। अगर मोलर मास किसी भी सब्सटेंस का इंक्रीज होगा तो डेंसिटी इंक्रीज होगी, बिकॉज डेंसिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मोलर मास। देयरफॉर डेंसिटी ऑफ बिस्मथ विल बी ग्रेटर देन डेंसिटी ऑफ एंटीमोनी विल बी ग्रेटर देन आर्सेनिक देन फॉस्फोरस देन नाइट्रोजन, दिस इज बेस्ड अपॉन मोलर मास, बिकॉज इसका मोलर मास ज़्यादा है, डेंसिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मोलर मास इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एटॉमिक नंबर, दैट इज एटॉमिक नंबर, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स इन द न्यूक्लियस ऑफ एन एटम। यहाँ पे मोलर मास इंक्रीज होता है, मोलर मास इंक्रीज होने से डेंसिटी इंक्रीज होती है, दिस इज डेंसिटी ऑर्डर। तो उसके बाद हम डिस्कस करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ दीज एलिमेंट्स, बहुत इंपॉर्टेंट है केमिकल प्रॉपर्टीज, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर हम बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है केमिकल प्रॉपर्टीज। तो नंबर फर्स्ट केमिकल प्रॉपर्टीज, रिएक्शन विद हाइड्रोजन। पी ब्लॉक नाइट्रोजन फैमिली के एलिमेंट जो होंगे वो हाइड्रोजन से रिएक्ट करेंगे, दे विल फॉर्म हाइड्राइड्स, और वी कैन से फॉर्मेशन ऑफ हाइड्राइड्स। अगर हम किसी भी नाइट्रोजन फैमिली के एलिमेंट को ई से रिप्रेजेंट करेंगे,
अगर हम दिस ई स्टैंड्स फॉर एलिमेंट ऑफ नाइट्रोजन फैमिली, ई कैन बी नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमोनी, बिस्मथ, अगर हम इसको रिएक्ट करेंगे विद हाइड्रोजन, दे विल फॉर्म हाइड्राइड्स ऑफ द टाइप EH3. दे फॉर्म हाइड्राइड्स ऑफ द टाइप EH3, मीन्स नाइट्रोजन विल फॉर्म हाइड्राइड NH3, फॉस्फोरस विल फॉर्म PH3, आर्सेनिक विल फॉर्म ASH3, एंटीमोनी विल फॉर्म SbH3, बिस्मथ विल फॉर्म BiH3. दिस इज कॉल्ड अमोनिया, फॉस्फीन, आर्सिन, स्टिबीन एंड बिस्मथीन. दीज आर द हाइड्राइड्स ऑफ नाइट्रोजन फैमिली. अब हाइड्राइड्स में हमें डिस्कस क्या करना है, फ्रॉम कॉम्पिटिटिव एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. आई विल मार्क इट स्टार बिकॉज दीज हाइड्राइड्स दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. अब इन हाइड्राइड्स में इनकी प्रॉपर्टीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है. प्रॉपर्टी मतलब नंबर फर्स्ट प्रॉपर्टी विल बी बॉन्ड लेंथ. अगर हम बॉन्ड लेंथ की बात करेंगे, कौन से हाइड्राइड में बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होगी या कौन से हाइड्राइड में बॉन्ड लेंथ कम होगी. बॉन्ड लेंथ यहाँ ज़्यादा होगी या यहाँ होगी या यहाँ होगी या यहाँ होगी या यहाँ होगी. अब बॉन्ड लेंथ किस पे डिपेंड करती है? बॉन्ड लेंथ डिपेंड करती है अपॉन साइज. बॉन्ड लेंथ जो होती है इट डिपेंड्स अपॉन साइज. बॉन्ड लेंथ डिपेंड्स अपॉन साइज. अगर आपके एटम का साइज बड़ा है तो उसकी बॉन्ड लेंथ भी बड़ी होगी. अगर आपके कंपाउंड का साइज बड़ा है देन बॉन्ड लेंथ विल बी लार्जर. मीन्स ग्रेटर द साइज ऑफ अ कंपाउंड ऑफ एटम विच फॉर्म्स अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ कंपाउंड, मोर विल बी द बॉन्ड लेंथ. देयरफॉर अगर आप यहाँ आप चेक करेंगे तो साइज बिस्मथ का ज़्यादा है. हाइड्रोजन तो सबका कॉन्स्टेंट है, साइज बिस्मथ का ज़्यादा है, देन एंटीमोनी, देन आर्सेनिक, देन फॉस्फोरस, देन अमोनिया. तो बॉन्ड लेंथ इसकी ज़्यादा होगी कम्पेयर टू दिस, कम्पेयर टू दिस, कम्पेयर टू दिस, कम्पेयर टू दिस. तो अगर बॉन्ड लेंथ की बात करेंगे तो BiH3 की बॉन्ड लेंथ सबसे ज़्यादा होगी, देन SbH3 की बॉन्ड लेंथ, देन ASH3 की बॉन्ड लेंथ, देन PH3 की बॉन्ड लेंथ, देन NH3 की बॉन्ड लेंथ. आपको ये गोटा याद नहीं रखना है. इट ऑल डिपेंड्स अपॉन एक्सप्लेनेशन. साइज इंक्रीजेस, अगर साइज इंक्रीज होता है तो बल्किनेस इंक्रीज होगी. साइज इंक्रीज होने से क्या होगा, बॉन्ड लेंथ इंक्रीज होगी. तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आया, जो भी हमारे हाइड्राइड्स है इनकी बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर क्या होगा. ना नंबर सेकंड विल बी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी. बॉन्ड लेंथ हमने डिस्कस की, अब हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी. दिस इज वायर क्वेश्चन आर आस्क्ड इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स. अरेंज द फॉलोइंग इन द ऑर्डर ऑफ इंक्रीजिंग बॉन्ड लेंथ. या द हाइस्ट बॉन्ड लेंथ इज ऑब्जर्व्ड इन विच ऑफ द फॉलोइंग. बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी. तो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्या होती है, किस पे डिपेंड करेगी? इट इज द अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड टू ब्रेक वन पर्टिकुलर टाइप ऑफ बॉन्ड. तो किस पे डिपेंड करेगी? जितनी आपकी बॉन्ड लेंथ कम होगी, जितना आपका बॉन्ड स्ट्रांग होगा, मीन्स इट डिपेंड्स अपॉन स्ट्रेंथ ऑफ बॉन्ड. स्ट्रेंथ ऑफ बॉन्ड, जितना आपका बॉन्ड मोर स्ट्रांग अगर बॉन्ड होगा तो उसमें बॉन्ड एनर्जी ज़्यादा लगेगी. बॉन्ड स्ट्रेंथ किस पे डिपेंड करेगी? बॉन्ड लेंथ पे. अगर आपकी बॉन्ड लेंथ कम है तो बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा है. ये बॉन्ड लेंथ इज लेस, बॉन्ड स्ट्रेंथ इज मोर. मीन्स अगर बॉन्ड लेंथ कम है तो बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा है. अगर बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा है तो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्या होगी? ज़्यादा होगी. तो यहाँ पे किसकी बॉन्ड लेंथ कम है? अमोनिया की, मीन्स NH3 की, देन PH3 की. तो हम ये कहेंगे NH3 की बॉन्ड लेंथ कम है. बॉन्ड लेंथ अगर कम है तो बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी. बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा है तो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी ज़्यादा होगी. तो अगर मैं इनको बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी ऑर्डर बनाऊँगा, दैट विल बी NH3 विल हैव मोर बॉन्ड एनर्जी देन PH3, देन ASH3. दिस इज बॉन्ड एंड डिसोसिएशन एनर्जी ऑर्डर. देन वी विल हैव SbH3 and then we'll have BiH3. This is bond dissociation energy order, BD energy order, bond dissociation energy order. ये हमने discuss किया यहाँ पे bond dissociation energy order को. Now number third important point is acidic nature. बहुत ही important है acidic nature. Means इनमें से सबसे ज़्यादा acidic कौन है? Which one will be more acidic among these? अब acidic nature किस पे depend करेगा? अब एसिडिक नेचर किस पे डिपेंड करेगा? अगर हम यहाँ पे देखेंगे, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, यहाँ भी लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, यहाँ भी हैं, यहाँ भी हैं, यहाँ भी हैं.
लेकिन अमोनिया ज़्यादा बेसिक होता है इसलिए ये लीस्ट एसिडिक है। अगर ये लीस्ट एसिडिक है दिस विल बी मोर एसिडिक। तो हम यहाँ पे ये कह सकेंगे NH3 इज़ मोर बेसिक, इट इज़ मोर बेसिक एसिडिक नेचर और बेसिक नेचर, दिस इज़ मोर बेसिक। एंड BiH3 इज़ मोर एसिडिक, इट इज़ लीस्ट बेसिक, इट इज़ मोर एसिडिक, इट इज़ मोर एसिडिक, इट इज़ लीस्ट एसिडिक, इट इज़ लीस्ट एसिडिक, इट इज़ मोर एसिडिक, इट इज़ लीस्ट बेसिक। नाउ एसिडिक मतलब इट विल ईजिली एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन्स, इट विल ईजिली एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन्स, BiH3 विल ईजिली एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन्स कम्पेयर टू एसिड इज अ स्पेशी विच एक्सेप्ट्स लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इट विल ईजिली एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन्स कम्पेयर टू NH3 विल डोनेट इलेक्ट्रॉन्स। ना ऐसा क्यों होता है अभी हम बाद में देखेंगे ऐसा क्यों होता है, इसके बाद हम देखेंगे। तो अगर मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन लगाऊंगा, यहाँ से ऐसा क्वेश्चन बनता है, आपको दो कंपाउंड्स दिए हुए हैं NH3 और PH3, आपको बताना है इन दोनों में ज़्यादा एसिडिक कौन है, विच वन विल बी मोर एसिडिक। तो हमें पता है डाउन द ग्रुप अगर हम जाते हैं हाइड्राइड्स में, नाइट्रोजन के हाइड्राइड्स NH3, PH3, वी हैव AsH3, वी हैव SbH3, वी हैव BiH3। तो डाउन द ग्रुप क्या होता है एसिडिक नेचर को, व्हाट हैपन्स टू द एसिडिक नेचर, एसिडिक नेचर इंक्रीज होता है, एसिडिक नेचर जो है दैट इंक्रीजेस, वो इंक्रीज होता है डाउन द ग्रुप, एसिडिक नेचर इंक्रीज होता है डाउन द ग्रुप। तो PH3 विल बी मोर एसिडिक देन दैट ऑफ अमोनिया, दिस इज मोर एसिडिक देन दैट ऑफ अमोनिया, PH3 विल बी मोर एसिडिक देन दैट ऑफ अमोनिया। और वी कैन से दैट NH3 इज मोर बेसिक देन दैट ऑफ PH3, इट इज़ मोर बेसिक, दिस इज बेसिक ऑर्डर, इट इज़ मोर बेसिक देन दैट ऑफ PH3। तो ऐसा क्यों होता है ऐसा समझने के लिए हम थोड़ा बॉन्डिंग का यूज़ करेंगे। ना सी NH3, अगर हम NH3 की बात करेंगे, ये हमारा NH3 है, यहाँ पे लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, और ये हमारा PH3 है, और यहाँ पे भी लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। ना NH3 हमें पता है इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या है, वी कैन डिटरमाइन इट्स हाइब्रिडाइजेशन, इट इज़ sp3, हाइब्रिडाइजेशन यहाँ पे sp3 है, आप निकाल भी सकते हो, हाइब्रिडाइजेशन हम निकालते हैं 1/2 V+M-C+A, C इज द कैटाइन, A इज एनायन, V इज द वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स ऑफ नाइट्रोजन इज 5, दैट्स 1/2 5, M इज द मोनोवेलेंट ग्रुप्स 1, 2, 3 मोनोवेलेंट ग्रुप्स, 8/2, दैट इज 4 ऑर्बिटल्स आर इन्वॉल्वड, दैट्स वाई sp3। इन दिस केस हाइब्रिडाइजेशन अभी मैं नहीं बताऊँगा, यहाँ भी sp3 हम कंसिडर करेंगे, बट इन दिस केस देर इज़ नो हाइब्रिडाइजेशन। तो यहाँ पे जो बॉन्ड एंगल है, हमें पता है जब भी sp3 हाइब्रिडाइजेशन होती है शेप टेट्राहेड्रल होती है, लेकिन यहाँ पे लोन पेयर है इसलिए यहाँ की शेप क्या बनती है अमोनिया में, ट्राइगोनल पायरामिडल, इसकी शेप पायरामिडल है, पायरामिडल। इसमें बॉन्ड एंगल जो है दैट इज़ 107 डिग्री, इसमें बॉन्ड एंगल जो है दैट इज़ 107 डिग्री, बॉन्ड एंगल होना चाहिए 109, 107 है बिकॉज ऑफ लोन पेयर, बॉन्ड पेयर रिपल्शन, बॉन्ड एंगल डिक्रीज होता है। लेकिन अगर हम नाइट्रोजन से फास्फोरस जाते हैं तो देर इज़ ड्रेस्टिक चेंज इन द बॉन्ड एंगल, बॉन्ड एंगल बहुत ज़्यादा कम होता है, इसका बॉन्ड एंगल 91 है, ऑलमोस्ट इक्वल टू 90 के आसपास है, ऑलमोस्ट इक्वल टू दैट ऑफ 91 डिग्री है इसका बॉन्ड एंगल, मीन्स इसका बॉन्ड एंगल बहुत कम है, इतना ज़्यादा ड्रास्टिक चेंज कहाँ से आ गया। अगर इसकी हाइब्रिडाइजेशन sp3 होगी, sp3 में दो जियोमेट्रीज पॉसिबल है, या तो टेट्राहेड्रल होगी sp3 में, या तो ये टेट्राहेड्रल होता, टेट्राहेड्रल में बॉन्ड एंगल 109 होता, या तो पायरामिडल होता, पायरामिडल में इसके आसपास होता 107, 104, 103, लेकिन बहुत ज़्यादा चेंज होती है, बहुत ज़्यादा चेंज मतलब क्या है, कुछ तो कुछ गड़बड़ है यहाँ पे। यहाँ पे हम ड्रैगो का रूल अप्लाई करते हैं, ड्रैगोस रूल क्या कहता है, ड्रैगोस रूल कहता है जो अमोनिया मॉलिक्यूल है इसमें हाइब्रिडाइजेशन होती है, लेकिन इन मॉलिक्यूल्स में, इन कंपाउंड्स में फॉस्फीन है, आर्सीन है, बिस्मीन है, सिटेबीन है, इनमें हाइब्रिडाइजेशन का कोई कंसेप्ट नहीं आता है, मीन्स इनमें हाइब्रिडाइजेशन का कोई कंसेप्ट नहीं आता। अगर हाइब्रिडाइजेशन का कंसेप्ट आता तो क्या होता, बॉन्ड एंगल इतना ड्रास्टिक चेंज नहीं होता है, देयरफॉर वी कैन अप्लाई ड्रैगोस रूल। ड्रैगोस रूल से हम ये बात प्रूव कर सकते हैं कि 107 डिग्री से 91 तक ड्रास्टिक चेंज क्यों आ गई। नाउ ड्रैगोस रूल क्या कहता है, अगर हम अमोनिया की बात करेंगे, यहाँ पर नाइट्रोजन में 2s2 और 2p3 ऑर्बिटल्स हैं,
2p3 ऑर्बिटल्स हैं। यहाँ पे क्या कहते हैं हम, sp3 हाइब्रिडाइजेशन होते हैं, मीन्स ये s ऑर्बिटल, दिस इज s ऑर्बिटल और ये p ऑर्बिटल्स हैं। ये सारे ऑर्बिटल्स आपस में हाइब्रिडाइजेशन करते हैं, वी गेट sp3 हाइब्रिडाइजेशन। बिकॉज ऑफ sp3 हाइब्रिडाइजेशन बॉन्ड एंगल इज 107। बट ड्रैगोज रूल इनमें क्या कहता है, ड्रैगोज रूल इनमें कहता है ये जो लोन पेयर का ऑर्बिटल है, दिस इज अ लोन पेयर ऑर्बिटल, और ये जो ऑर्बिटल्स हैं ये हाइब्रिडाइज्ड नहीं होते हैं, दीज आर प्योर ऑर्बिटल्स, दीज आर प्योर ऑर्बिटल्स, दीज आर प्योर ऑर्बिटल्स, दे आर नॉट हाइब्रिड ऑर्बिटल्स। अगर ये प्योर ऑर्बिटल्स हैं तो यहाँ पे जो ये लोन पेयर है 3s का लोन पेयर जो यहाँ पे है, इट विल नॉट टेक पार्ट इन हाइब्रिडाइजेशन, और यहाँ के 2p ऑर्बिटल्स जो है दे रिमेन प्योर ऑर्बिटल्स। बिकॉज हाइब्रिडाइजेशन इज नॉट टेकिंग प्लेस, देयर फॉर इट इज़ नॉट इन्वॉल्वड इन हाइब्रिडाइजेशन, देयर फॉर यहाँ पे sp3 का कंसेप्ट ही नहीं है, दैट्स वाई हाइब्रिडाइजेशन इन में एक्सप्लेन नहीं होता है। अगर आप कहीं से भी पढ़ना चाहते हो ड्रैगोज रूल, या मैं इस पर अलग कोई लेक्चर बनाऊँगा ड्रैगोज रूल पर, वहाँ पर मैं सारे एक्सेप्शन डिस्कस करूँगा, लेकिन आपको ये समझना है ऐसा क्यों है कि बॉन्ड एंगल 107 से 91 तक ड्रेस्टिक चेंज क्यों आती है। इस ड्रेस्टिक चेंज इज बिकॉज इन दिस केस इन PH3 देर इज़ नो इन्वॉल्वमेंट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन, ये जो ऑर्बिटल्स हैं ये प्योर ऑर्बिटल्स होते हैं। हैड देर बीन हाइब्रिडाइजेशन देन द हाइब्रिडाइजेशन वुड हैव बीन sp3, एंड इफ इट हैड बीन sp3 देन द जियोमेट्री वुड हैव बीन पैरामिडल एंड द बॉन्ड एंगल वुड हैव बीन 104, 103, 106 समवेयर नियर अबाउट 109। बट देर इज ड्रेस्टिक चेंज एंड ड्रैगो एक्सप्लेन्ड इट इन टर्म्स ऑफ दिस। ही सेड that there is no actual hybridization taking place, these orbitals they remain as pure orbitals, these remain as pure orbitals। तो हमने ये बात यहाँ पे सीखी कि अमोनिया मॉलिक्यूल में sp3 हाइब्रिडाइजेशन होते हैं, और जो बाकी हाइड्राइड्स इस ग्रुप के हैं उनमें क्या होता है, उनमें ड्रैगोस रूल अप्लाई होता है और कोई हाइब्रिडाइजेशन नहीं होती है। दैट्स वाई बॉन्ड एंगल ड्रेस्टिक डिक्रीज होता है फ्रॉम 107 टू 91 डिग्री। क्वेश्चन आता है अरेंज द फॉलोइंग इन द ऑर्डर ऑफ इन बॉन्ड एंगल, किसका ज़्यादा है, अमोनिया का या PH3 का। अमोनिया का ज़्यादा है कम्पेयर टू PH3। रीज़न क्या है, अमोनिया में sp3 हाइब्रिडाइजेशन होती है, PH3 में कोई हाइब्रिडाइजेशन नहीं होती। किससे एक्सप्लेन करेंगे, ड्रैगो रूल से। ड्रैगो रूल क्या कहता है, जो PH3 में ऑर्बिटल्स हैं लोन पेयर वाले ऑर्बिटल्स, वो प्योर ऑर्बिटल्स रहते हैं, दे आर नॉट टेकिंग पार्ट इन हाइब्रिडाइजेशन। तो यहाँ पर हमने बात की, अब बात करते हैं इन हाइड्राइड्स में रिड्यूसिंग पावर की। रिड्यूसिंग पावर की बहुत इंपॉर्टेंट है, इट्स आस्क्ड इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स। मींस आपके पास NH3 है, आपके पास PH3 है, आपके पास ASH3 है, वी हैव SbH3 एंड वी हैव PiH3। तो रिड्यूसिंग पावर की बात करते हैं, रिड्यूसिंग पावर इनमें किसका ज़्यादा है, व्हाट इज़ द ऑर्डर ऑफ रिड्यूसिंग पावर और रिड्यूसिंग एजेंट। तो रिड्यूसिंग पावर किसका ज़्यादा होगा, जो इजीली, दिस इज 3, जो इजीली हाइड्रोजन को डोनेट कर सकता है ना। इनमें से कौन इजीली हाइड्रोजन को डोनेट कर सकता है, अगर बिस्मत की बात कहेंगे, हमने अभी कहा इसमें जो बॉन्ड लेंथ होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, और इसमें जो बॉन्ड लेंथ होती है वो स्मॉल होती है। मीन्स हाइड्रोजन इज़ मोर टाइटली अटैच्ड ओवर हियर कम्पेयर टू हियर, यहाँ पर हाइड्रोजन लूजली अटैच होता है। अगर हाइड्रोजन लूजली अटैच है तो यहाँ पे हाइड्रोजन इजीली लॉस होगा, अगर हाइड्रोजन इजीली लॉस होगा तो इसका रिड्यूसिंग पावर जो है वो ज़्यादा होगा। दिस इज़ द ऑर्डर ऑफ रिड्यूसिंग पावर, देन दिस इज़ द ऑर्डर ऑफ रिड्यूसिंग पावर, देन BiH3 इज़ मोर रिड्यूसिंग, हैज़ मोर रिड्यूसिंग पावर देन SbH3, देन ASH3, देन PH3, देन अमोनिया। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज़ आस्क्ड इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, अरेंज द फॉलोइंग इन द ऑर्डर ऑफ इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग रिड्यूसिंग पावर। तो हमने यहाँ पे हाइड्राइड्स की एक्सप्लेनेशन की, अब नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी है हमारे पास, दैट इज़ रिएक्शन विद हैलोजन्स। लेट मी चेक द लेंथ ऑफ द वीडियो, तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी होने जा रहा है, इसको अपलोड होने में फिर प्रॉब्लम होती है। आई विल ट्राई टू मेक लॉन्गर वीडियोस, इसमें कुछ सेटिंग करनी है कैमरा में, उसके बाद हो सकता है, लेकिन इस टॉपिक में नहीं हो सकता है। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे रिएक्शन विद हैलाइड्स एंड रिएक्शन विद ऑक्सीजन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होगा फ्रॉम कॉम्पिटिटिव एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद हम इंडिविजुअल कंपाउंड्स को डिस्कस करना शुरू करेंगे, और एनोमलस बिहेवियर ऑफ नाइट्रोजन को भी हम नेक्स्ट क्लास में ही डिस्कस करेंगे।
So guys, thanks for bearing me and watching my and it's your channel, please like, share and subscribe this channel. Okay, thank you.